व्यूपिंग कफ या काली खांसी गंभीर किस्म की खांसी होती है जो ज्यादातर 5 से 15 वर्ष के बच्चों को होती है। इसे कुकुर खांसी भी कहा जाता है। ये खांसी बच्चों में होने वाली एक संक्रामक और खतरनाक बीमारी है। ये श्वसन तंत्र को प्रभावित करती है। ये खांसी फेफड़ों, सांस की नलियों और गले में इन्फेक्शन या किसी भी वजह से हो सकती है। नाक या मुंह की बीमारी से खांसी नहीं होती। खांसी फेफड़ों या श्वसन तंत्र की किसी भी बीमारी का लक्षण है, यानी खांसी का इशारा है कि आपके शरीर के अंदर कोई बीमारी पनप रही है। इसे शरीर का एक तरह का सुरक्षा मैकेनिज्म भी कह सकते हैं। खांसी हमारे सिस्टम, शरीर को बीमारियों के जीवाणुओं और कीटाणुओं से मुक्ति दिलाने की कोशिश करता है। इसमें हमें थोड़ी तकलीफ तो जरूर होती है, क्योंकि मांसपेशियों और शरीर के बाकी अंगों पर जोर पड़ता है। लेकिन असल में उस समय शरीर अंदर ही अंदर अपनी रक्षा करने की कोशिश कर रहा होता है। हालांकि कई बार खांसी दूसरों तक बीमारी के कीटाणु या जीवाणु फैलाने का कारण भी बन जाती है। खांसी अपने आप में कोई रोग नहीं होता, बल्कि ये शरीर के किसी बीमारी का संकेत होती है। लेकिन ऐसा समझकर खांसी को मामूली रोग नहीं समझना चाहिए। खांसी आने का मतलब कि हमारा शरीर बीमारी के बैक्टीरिया से लड़ रहा है। लगातार 3 हफ्ते या इससे ज्यादा चलने वाली खांसी टीबी का संकेत हो सकती है। इसके अलावा दमा या स्वाइन फ्लू के कारण भी खांसी हो सकती है। खांसी से जुड़ी बीमारी: स्वाइन फ्लू, अस्थमा, टीबी, ब्रोंकाइटिस, व्हीपिंग कफ। खासतौर पर देखा जाए तो खांसी कई तरह की होती है, लेकिन काली खांसी काफी खतरनाक खांसी होती है, जो लगातार आए, जिसमें सांस लेने का भी मौका न मिले और काफी देर बाद सांस आता है। खांसी का ठसका सा लगता है। अमूमन यह बच्चों और किशोरों को होती है। दमे से, गले में इन्फेक्शन से, टॉन्सिल से, फेफड़ों के इन्फेक्शन या दूसरी बीमारियों से, न्यूमोनिया से, दिल की बीमारियों की वजह से, बच्चों में पेट के कीड़ों के फेफड़े में पहुंचने पर और एसिडिटी से भी खांसी की समस्या हो सकती है। तो ये मानना गलत होगा कि खांसी सिर्फ सर्दी के कारण होती है। ये कई गंभीर बीमारियों की ओर साफ साफ इशारा करती है।